तो गाइस पहुंच चुके हैं हम और ये साइलेंसर खोल दिया है गाइस पूरा। तो गाइस लग चुका है एग्जॉस्ट। हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक टू अनदर यूट्यूब ब्लॉग। तो गाइस आज का जो ब्लॉग होने वाला है काफ़ी इंटरेस्टिंग रहने वाला है, जैसा कि आपने कैप्शन पढ़ ही लिया होगा। तो आज गाइस हम जा रहे हैं अपना एग्जॉस्ट लगवाने चंडीगढ़। तो अमित का बर्थडे भी है आज। अभी अमित और विकास और मेरी वेट कर रहे हैं मेरे टिक्कर के पास। तो उसके बाद हम सीधा निकलेंगे चंडीगढ़ के लिए और उसके बाद लगवाएंगे एग्जॉस्ट अपनी RC 200 में। तो जुड़े रहिएगा इस वीडियो पे। अभी आपको मिलाते हैं सीधा विकास और से अमित से, बर्थडे बॉय से मिलाते हैं ज़रा, और फिर उसके बाद लेके चलेंगे आपको चंडीगढ़। चलते हैं अब। और ये हमारा सराहां का बस स्टैंड गाइस, और यहाँ से आगे सोलन की तरफ रास्ता जाता है, वो रास्ता नाहन की तरफ जाता है। तो चलते हैं अब सराहां से चंडीगढ़ की तरफ। ओ भाई क्या कर रहा है बंदा यार। Seriously, what the fuck are you doing? ये लोग ध्यान ही नहीं देते हैं बिल्कुल भी। और गाइस काफ़ी अच्छा दिन है, गौ माता भी आगे आ गई। जय हो गौ माता। चलते हैं अब मज़े मज़े से। और ये हमारी HRTC, हिमाचल की शान और हिमाचल की जान। चलिए लेते हैं पास। और काफ़ी अच्छा रोड है अभी तो। आगे स्नो अभी भी है रोड पे गाइस। अभी वैसे वार्म अप नहीं हुआ है टायर का इतना, तो थोड़ा आराम से ही चलना होगा मुझे। बट ये है कि मज़ा आ चुका है। और ये बाईपास क्रॉस कर लिया। यहाँ से जो अंदर रोड गया था गाइस वो बाज़ार के लिए जाता है, मार्केट के लिए, सराहा मार्केट। और जो मेन रोड है ये नीचे वाला है जिससे मैं अभी आया हूँ। तो अमित की शॉप आ चुकी है, बट अमित और मेरा आगे वेट कर रहे हैं थोड़ा। आज मैं और अमित अपनी अपनी बाइक्स पे जा रहे हैं और विकास जा रहा है अपनी कार में। कॉलेज के पास बोल रहे थे, तो पहुंचने वाले हैं हम। ये रहे सामने। और ये देखिए हमारे लौंडे सभी खड़े हैं यहाँ पे, काफ़ी लोग खड़े हैं। मिलते हैं आपको, मिलाते हैं कि करके। ये रहा अपना नीरज, हेलो नीरज। और ये अपना विकास लौंडा। और विपिन कैसा है, विप्लव और भाई कैसे हो। और ये अपना गिरीश है, कैसा है। और ये रहा अपना बर्थडे बॉय, द लेसिनमोरी लैंड लूपर अमित ठाकुर है। हैप्पी बर्थडे ब्रो, मे यू लिव लॉन्ग। तो चलें फिर आगे, आपको भी देखने को मिलेगी बर्फ़। काफ़ी इन्जॉय किया गया हमने भी। नाहन से कई लोग आए, कई लोग सोलन से आए थे, यहाँ तक कि हरियाणा चंडीगढ़ से भी कई लोग आए। और ये देखिए आप, नज़ारा शुरू हो चुका है। बर्फ़ ही बर्फ़, स्नो है स्नो। मतलब ये पूरा रोड वाइट था गाइस, जैसा आपने अगर मेरी पुरानी वीडियो देखी होगी तो ये पूरा रोड वाइट था।
चुके हैं गाइस, 18 किलोमीटर कवर कर लिया है हमने सराहां से, और आगे से हम एक लेफ्ट टर्न लेंगे तो आप मिलते हैं, वहीं पे मिलते हैं। तो जॉर्जी पहुंच चुके हैं और यहाँ से हमने लेफ्ट टर्न ले लिया है, देख सकते हैं आप सामने हाईवे। तो अब यहाँ से आगे निकलेंगे, तो निकलते हैं विकास, रेडी टू गो। और अब लेके चलते हैं आपको सीधा इस रोड से, 18 किलोमीटर चलता है ये वाला रोड, और यहाँ से हम निकलेंगे चक्की मोड़। तो चलते हैं गाइस सीधा चक्की मोड़ की तरफ। चंडीगढ़, जहाँ पे हमने लगवाना है एग्जॉस्ट सिस्टम अपना। 140 पे जाके रुक गया गाइस, 6th गियर 140 पे जाके रुक गया, इसके बाद नहीं जा रहा था आगे।
गाइस पहुंच चुके हैं हम, ये देख सकते हैं आप सामने दुकान, और दुकान का नाम है वर्मा ऑटोमोटिव्स। तो ये देखिए आप, पूरा एड्रेस भी लिखा है ऊपर, पूरा साफ साफ दिख रहा है। तो आप आ सकते हैं यहाँ पे हम। तो भाई देखिए बाइक मोड़ रहे हैं, अब एग्जॉस्ट हम चेक करेंगे, दुकान के अंदर लगा रहे हैं बाइक को। नाम गाइस बाइक अंदर लग चुकी है और अब हम लगवाने वाले हैं एग्जॉस्ट। तो चलते हैं अंदर और एक से एक एग्जॉस्ट है यहाँ पे, तो लगा के ट्राई करेंगे सारे एग्जॉस्ट, तो साउंड देखते हैं उनकी, और जैसा भी हमको सही लगेगा वैसा सा एग्जॉस्ट लगा लेंगे। और काफ़ी ज़्यादा कलेक्शन है यहाँ पे एग्जॉस्ट की, और हर प्रकार की बैंड पाइप वगैरह यहाँ पे सब कुछ मिल जाता है। फुल सिस्टम एग्जॉस्ट आप लगा सकते हैं अगर आप लगाना चाहें। और ये देखिए गाइस निंजा 1000 खड़ी है यहाँ पे, काफ़ी पुराना मॉडल है बट काफ़ी बल्की लग रही है, काफ़ी ऑसम लग रही है ये। और गाइस खुलना शुरू हो चुका है बढ़िया। अब एग्जॉस्ट लगाएंगे, इसके बाद बैंड पाइप आगे यूज़ करेंगे बढ़िया। अभी आपको बताएंगे सारा कैसा रेट रहेगा और कैसे कैसे हमको एग्जॉस्ट देखने को मिलेंगे। जुड़े रहिए वीडियो पे। Wait a minute. Who are you? और ये साइलेंसर खोल दिया है गाइस पूरा, काफ़ी जल्दी खोल दिया भाई ने। साहिल है भाई का नाम, काफ़ी अच्छी सर्विस है यहाँ पे। हम 10-15 मिनट हुए अभी हमको आए हुए और काफ़ी जल्दी हमारा काम शुरू हो चुका है। तो गाइस अभी बिना साइलेंसर की आपको आवाज़ सुनाते हैं। RC 200 की हम चेंज करने के लिए खोला है, तो अभी सोच रहे हैं कि आवाज़ भी सुना देते हैं आपको। तो गाइस ये बैंड पाइप इंस्टॉल कर दी है, देखते हैं बैंड पाइप के साथ कैसी आवाज़ आती है। ये थी एग्जॉस्ट की आवाज़ जो बहुत ही ज़्यादा अच्छी आ रही है, लाउड है। आवाज़ तो अच्छी लगी है। आवाज़ और भी कम हो जाएगी। एक मिनट भाई एक मिनट थोड़ा सा आपकी साइड जाएंगे वीडियो का। हाँ यहाँ से कर लो बात।
यस आपने सही जज किया। वो कितने वाला है? इसको बढ़िया बोल रहे हैं, इससे बड़े वाला आता है। इससे बड़े वाला आता है, उससे वो भी सुनो। चलो लगा के उससे लगा चलो। गैस एक और और extra फोन एग्जॉस्ट लेने गए हैं भैया। नहीं मारा ले, बात कर ले। हे गाइस थोड़ा भी बाइक पे मीटर करती है वो आज ना इन पे 700 ये जो आवाज़ है गाइस ये डीबी किलर के साथ है और ये उसका बड़े वाला वर्जन है उस वाले का। वैसे साउंड दोनों की काफ़ी अच्छी है उनकी भी। इसकी एक बार बिना डीबी किलर के सुनते हैं अब। ये साहिल भाई ने अब डीबी किलर निकाल दिया। आप देखते हैं साउंड। और देखते हैं कौन सा लगाते हैं अब। से हो जाएगा। लेके जाएगा। काफ़ी कुछ अवेलेबल है गाइस। अगर आप भी कुछ ऐसा ही लगाना चाहते हैं अच्छा सा तो आ सकते हैं और बढ़िया लगवा सकते हैं सिस्टम। तो गाइस डिसाइड हो चुका है। बहुत ज़्यादा लाउड भी नहीं चाहिए तो हमने छोटे वाला सेलेक्ट कर लिया और पाइप लग चुकी है इसमें बढ़िया। तो सिस्टम एग्जॉस्ट लग रहा है अब ये लग चुका है और बस साथ में लगा हुआ है डीबी किलर के साथ में बढ़िया बिल्कुल। और नया पीस निकाल दिया है भाई ने। इसको भी चला लें एक बार। हाँ वही ना कैसी है। ठीक है अच्छी है बहुत बढ़िया है बहुत बढ़िया। बंद कर दें जी। तो काफ़ी अच्छी साउंड है देख सकते हैं आप। और अब बढ़िया से बना देते हैं। फाइनल हो चुका है ये वाला और उसके बाद अब आपको जब पूरी फाइनल हो जाएगी भाई फिर दिखाते हैं। भाई ने अच्छी खासी सिस्टम निकाल दिया बढ़िया। और अब अपनी आरसी भी अब एग्जॉस्ट के साथ चलेगी। तो गाइस लग चुका है एग्जॉस्ट और काफ़ी अच्छी साउंड आ रही है। अभी यहाँ पे थोड़ा मार्केट में ज़्यादा अलाउड नहीं है ऐसे साउंड करना, तो आपको आगे जाके दिखाएंगे कभी। अभी डीबी किलर ने निकाला है इसका। अभी डीबी किलर इसी में ही है। बाद में डीबी किलर के निकाल के फिर दिखाएंगे आपको। तो गाइस आरसी में अब लग चुका है अपना एग्जॉस्ट और फ्लैश अब चलेगी फुल साउंड के साथ। होप सो आप सभी को वीडियो पसंद आई हो और थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें गाइस। और जो भी चैनल पे नए हैं वो सब्सक्राइब बटन क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें। और क्या है नेक्स्ट ब्लॉग में नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए टेक केयर गाइस।